आज हम बनाएंगे बेसन वाला दूध, वो भी बेसन का हलवा जो बच जाता है उससे। फूड वेस्ट सीरीज़ की ये तीसरी वीडियो है और इसमें मैं आपको ये हेल्दी न्यूट्रिशनस दूध बनाना सिखाऊंगी। ये दूध की सबसे खासियत ये है कि आपको महसूस हो रहा होगा मेरा गला ख़राब है, खांसी है, हाँ मुझे है। और ये दूध आपके अंदर में जो कफ है उसको सुखाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो अगर आप ये दूध बनाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं बनाना चाहते तो ये एक इजी सा तरीका है। इसमें बेसन का हलवा पहले से ही बना हुआ है, ये थोड़ा सा बेसन का हलवा बच गया था और मैं इसी से ही दूध बना रही हूँ। ये जो रेसिपी है ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल और ईजी है और बहुत ही इफ़ेक्टिव है कफ में। ये आपके कफ को सुखाने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। 1 कप दूध लीजिए, उसको बॉयल होने दीजिए। जब वो बॉयल होने लगे तब उसमें 1 चम्मच या 1.5 चम्मच के करीब आप बेसन डाल दीजिए। और शुरू में आपको लगेगा कि अरे ये तो मिक्स ही नहीं हो रहा है, आपको इसे थोड़ा सा दबा के मिक्स करना पड़ेगा, लेकिन कुछ ही देर में ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो आप इसको अच्छे से दबाते हुए बेसन को मिक्स कीजिए अच्छे से और उसके बाद आपका दूध रेडी है। ये एक बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। ट्रेडिशनली ये रेसिपी ऐसी नहीं है, आप ताज़ा बेसन ही भूनते हैं और उसके बाद फिर उसमें दूध डाल के उसको पकाते हैं और उसके बाद फिर उसमें जितना आपको पतला चाहिए उस हिसाब से दूध डालते हुए इसको बनाते हैं। वो तो पारंपरिक तरीका है, लेकिन अगर आपके पास उतना समय नहीं है और खांसी ज़ुकाम ने बुरा हाल कर रखा है तो ये ट्रिक भी बहुत इफ़ेक्टिव है। ट्रस्ट मी, ये आपकी बॉडी को बहुत गर्मी देती है और इस ठंड से अगर आपको थोड़ी सी राहत चाहिए तो ये राहत भी देती है। इसको प्लीज़ नॉर्मल दिनों में या फिर डेली रूटीन में मत पीजिएगा, ये बहुत ही तासीर में गर्म होता है। तो इन गर्म दिनों में ही इसका आप आनंद लीजिएगा। और नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये फूड वेस्ट सीरीज़ किस तरह से लग रही है और ये रेसिपी आपको किस तरह से लगी। धन्यवाद।